फिर इसको अब लाना पड़ेगा ये पल्ले और ये पानी निकलेगा पल्ले और निकलता रहेगा सारा। मेरे मत करो बात पल्ले और से लाओ वहीं से जहाँ हमारा वो रखा था वहीं से लाओ उसे सफा करते हैं पल्ले और से सफा करते हैं उसे ले आओ ना पानी चलता चलता रहेगा तो निकलता रहेगा साल